हेलो गाइस, आज डे 3 हमारे चिक्स का। आज वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो गया। लगभग सुबह के 8 बजे के आसपास की है। आज हमने ऑटोमेटिक फीडर और ऑटोमेटिक ड्रिंकर दोनों लगा दिए। ये फीडर है, ड्रिंकर है। इसमें ऑटोमेटिक पानी आता रहता है। चिक्स एकदम हेल्थी है, बढ़िया है। आगे की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें।